दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ अपने बजरी की केज में ये देखने के लिए कोई अंडा आया नहीं आया। तो मैं कैमरा डाल के ये देखता हूँ कि अंडा क्या बच्चा भी आ चुका था माशाल्लाह। और देख सकते हैं आप कि एक अंडा फूट चुका है और 2 दिन के बाद प्रॉपर बच्चा नज़र आएगा। तो कमेंट में माशाल्लाह ज़रूर लिखते जाइएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।